ये एक पहलकदमी है ये किताब जो आज हमारे सामने है, जिसमें गौरी लंकेश के 1991 से लेके उनके महीने उनके मरने कुछ महीनों पहले तक के लेख आज हमारे सामने हैं, कि बहुत ज़रूरी है कि हम ना भूलें कि गौरी लंकेश को कैसे मारा गया, उनकी हत्या कैसे हुई, किन कारणों की वजह से उनकी हत्या हुई। लेकिन कहीं उतना ही ज़रूरी ये भी है कि हम ये याद रखें गौरी लंकेश कैसे जी, हाउ शी लिव्ड इन द आइडियाज दैट शी बिलीव्ड इन, व्हाट वॉज इन हर आइडियाज दैट मेड सम पीपल हेट हर सो मच दैट दे वेंट अहेड एंड किल्ड हर। और अगर आप इस किताब को पढ़ेंगे, वो 1991 का पहला लेख जो अंधविश्वास के खिलाफ और ये जो गॉडमैन का पूरा एक सिलसिला चला है जब उस समय शुरू हुआ था उसके खिलाफ लिखा हुआ लेख हो, या मई 2017 में जो वन ऑफ द लास्ट पीसेज इन दिस बुक है जहाँ वो एक बार जगह जाके लिख रही हैं कि डिसेंट इज नॉट सेडिशन, यू विल सी अ थ्रेड दैट कनेक्ट्स द वेरी डाइवर्स राइटिंग्स दैट शी माइट हैव रिटन इन दिस 26-27 ईयर लॉन्ग पीरियड। एंड इफ यू एक्चुअली जॉइन द डॉट्स एंड इफ यू सी व्हाट दोज थ्रेड्स आर, यू सी देयर इज अ स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट अगेंस्ट सर्टन थिंग्स एंड देयर इज अ स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट फॉर सर्टन थिंग्स। बहुत स्ट्रांगली अंधविश्वास के खिलाफ लिखना और बहुत स्ट्रांगली रैशनैलिटी के पक्ष में लिखना, बहुत स्ट्रांगली जातिवाद के खिलाफ लिखना, बहुत स्ट्रांगली रैशनैलिटी की तरफ और समानता के पक्ष में लिखना, बहुत स्ट्रांगली हिंदुत्व की ताकतों के खिलाफ लिखना और बहुत स्ट्रांगली लोकतंत्र के पक्ष में लिखना, इट इज दैट कमिटमेंट टू दीज थिंग्स दैट वॉज एक्चुअली सॉट टू बी साइलेंस्ड बाय हर असैसिनेशन। जस्ट लाइक द किलिंग ऑफ धाबोलकर, पंसारे, कलबुर्गी वॉज एन एक्ट ऑफ टेरर, द किलिंग ऑफ गौरी वॉज ऑल्सो एन एक्ट ऑफ टेरर। आई एम कन्विंस्ड दैट इट इज बिकॉज शी वॉज सो इफेक्टिव इन कनाडा and she was so effective in reaching people, reaching a larger mass of people, perhaps because you know that one of the reasons that she was so effective. She also therefore was able to, I think, in very significant ways break through the silos of ideas that sometimes get created in language. This happens, I think, a lot less between Hindi and English, but there aren't so many people who not only who are proficient in both and who are also proficient with the intellectual traditions of different languages and are able to carry them through. This is probably just 1 year after Godhra. This is from 2003, and the Communal Harmony Forum had taken out a kind of a march through the city, and the police in their wisdom decided to break up the march and put them onto the police van, and they took the police van through the main streets of the city. And she says that, you know, because of the police action, their march became much bigger than it would have otherwise been. It caught the attention of the media and everybody. And she talks about how, and their time in jail. I mean, it really exemplifies the exhilaration that an activist feels at the success of a political, mobilization. I just want to read that out. So there were so many unforgettable events and people in those 2 days. A loyal Patrike reader who wept on seeing me struggle to write the column. The naughty boy who screamed Lara Datta ek hai when we shouted the slogan Baba Datta ek hai. The Muslim youth who quietly entered my more spacious cell at the crack of dawn to offer their prayers even as I slept. The young man who impatiently said we should stop our old slogans and overcoming caste and creed, since we had anyway achieved it after being crammed into the jail and instead coined new slogans demanding food. The students who fretted about their exams the next day. So it's just this great joy, this great sense of community that movements, engender and bring together. ये जो उनका commitment था, वो क्या करता था? उनको एक ऐसा नदी बना देता था, जहाँ हर कोई पानी पीने के लिए आता है। मतलब कांग्रेसी भी, कम्युनिस्ट भी, माओइस्ट भी, दलित एक्टिविस्ट भी, सभी तरह के लोग। वो किसी से भी कम या ज़्यादा प्रेम और नफरत इस चीज़ में बटी हुई नहीं थी। नतीजा क्या था कि उनके अपने पोजीशन थे, उस पोजीशन पे वो बहुत स्टिक रहती थी, हिलती नहीं थी, लेकिन दूसरे पोजीशन वाले लोगों को भी अपने साथ संवाद में इंगेज करती थी। वो सारे लोग जो बोल रहे हैं, लिख रहे हैं, उनको एक मंच पे बिठा सकती थी। और आज ये गौरी लंकेश का ही कार्यक्रम है कि हम सब लोग ऐसे बैठे हुए हैं, एक कॉमेडियन, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, अलग अलग तरह के लोग। ये गौरी लंकेश की खासियत थी और मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ा कारण था उनके मर्डर के पीछे, कि वो डॉट्स को कनेक्ट कर रही थी, वो जोड़ रही थी। और मैं समझता हूँ कि आज जो रिजिम है उसकी जीत इसी बात में है कि उसका 31% सुरक्षित है, बाकी 69% को कहीं भी यूनाइट नहीं होने देना है। हम सिर्फ इलेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, इन जनरल सोसाइटी की भी बात कर रहे हैं।
कि लोग जो है वो बोलने के लिए तैयार नहीं है, लोग आवाज़ उठाने के लिए तैयार नहीं है, और जो लोग उठा रहे हैं वो अलग अलग हैं, बिखरे हुए हैं, लेकिन जो रीजनल लैंग्वेज में लिखने वाले लोग हैं वो फर्स्ट टारगेट है। और उसमें एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जनरल जिया के टाइम में एक जर्नलिस्ट ने उमरा के बारे में कुछ लिखा, तो उनका पॉलिटिकल सलाहकार आकर के बोला कि देखिए ये लिखा गया है हक ऑफ द जिद्दा, हाँ हक ऑफ द जिद्दा, उसमें जो है वो पूछा कि किस में लिखा है, बोला कि इंग्लिश में लिखा है, बोला छोड़ दो उर्दू में जिस दिन लिखेगा मार देना। ये समझने वाली चीज़ है कि क्यों वो कन्नड़ा का जो उनका अखबार था उसको वो जिंदा की, उस बिल्डिंग को बेचने से बचाई, और पुराने उनके पिताजी के लिखे हुए जो लेख थे उनको दोबारा पब्लिश करना शुरू किया, और देश के अंदर जितने भी इशूज़ थे सबको वो जो है कनेक्ट कर रही थी। और मैं बिल्कुल सहमत हूँ उमर से कि वायर से पहले उनके ऊपर मानहानि का केस किया गया, वायर पे जब हुआ पूरे देश को पता चला, गौरी लंकेश पे हुआ किसी को नहीं पता चला। तो उनके साथ सबसे अच्छी चीज़ क्या होती थी कि वो साथ चलने का वादा देती थी, डराती नहीं थी।